हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ राजेश, आप देख रहे हैं राजेश चौहान यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज घूमने आए हैं भुवनेश्वर खंडगिर। और आप देखिए खंडगिर में आए हैं, बंदर भी है यहाँ। बंदर को देखने के लिए, खिलाने के लिए केला भी ला रहे हैं। थोड़ा लाइट की वजह से देखने नहीं दे रहे। चलिए वहाँ दिखाते हैं। बंदर भी बहुत ज़्यादा है, वहाँ से थोड़ा वीडियो बनाएंगे बंदर के साथ, चलिए दिखाते हैं। देखिए यहाँ से सीढ़ी चढ़ना पड़ रहा है, पूरा ऊपर जाना पड़ेगा, पूरा ऊपर जाना पड़ेगा। देखिए वहाँ भी बंदर भी बैठा है, बंदर भी यहाँ भी बैठा है। चलिए दिखा दिए। देखिए वहाँ ऊपर कितना सारा बंदर बैठा है, देख सकते हैं। यहाँ भी देखिए बच्चे लेके जा रहे हैं बंदर। ये बंदर है। देखिए बच्चे भी पकड़ा है, देखिए बंदर ने बच्चे पकड़ रहे हैं। चलिए ऊपर दिखाते फिर, और भी है। बस कमाल होने वाला है घूमने में। ये सब कुछ वो भी है। आजा देखिए आ जाइए। देखिए ऊपर बैठा है, थोड़ा धूप की वजह से दिखाई नहीं दे रहे। देखिए यहाँ से थोड़ा क्लियर दिखाई दे रहा है, लेकिन वहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। हमने आया खंडगिर में, देख सकते हैं। चलिए दिखाते हैं। ऊपर जा रहे हैं, ऊपर देखेंगे, वो बंदर है। अभी है ले धूप की वजह से ಮನೆ ಪಸರ್ದಾರೆ गया। लो आ गया।
ସବୁଆଡ଼େ ଗଲାଣି କିଏ ଭଲ ସବୁ ସମସ୍ତେ ଆରେ ଦେଖ ପିଲା କମାଣ୍ଡୋ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିଥିବେ ଦେଡ଼ିଆ ହେଇଛି ଯିଏ କମାଣ୍ଡୋ ତା ଘର ଲୋକ ଜାଣିନଥିବେ ସେ କମାଣ୍ଡୋ ବୋଲି ସୋ ଅଫ୍ କରିବା କ'ଣ ଦରକାର ଯେତେ ଦେଖିବ ମାନେ ଫିଟନେସ୍ ଲୋକ ସେତେ ସିରିୟସ୍ ସେ ବାହାରକୁ ଗଲା ମାନେ ତାଙ୍କର ଟ୍ରାକ୍ ରହିବ କୁଆଡ଼େ ଗଲା କ'ଣ ଗଲା ଅଫିସରେ ଟ୍ରାକ୍ ରହିବ ଆଉ ଦେଶର ପ୍ରପର୍ଟି ନା ସିରିୟସ୍ ଗଲା କେତେ ଲସ୍ ହେବ ଗୋଟେ ଲୋକ ଗୋଟେ ଆଇଡ଼ିଆରେ ଫଣ୍ଡ ଯିବା ଦରକାର